इस वीडियो लेक्चर का टॉपिक हार्ट साउंड है। हार्ट के अंदर जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको डिस्कस करेंगे। हार्ट के अंदर जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, तो हार्ट के अंदर जो मैकेनिकल एक्टिविटीज़ है उसकी वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, जो हार्ट के चैम्बर्स में ब्लड फ्लो कर रहा है, कार्डिक मसल कंट्रैक्ट कर रहे हैं, इसके अलावा जो इसके अंदर वाल्व्स होते हैं वो क्लोज हो रहे हैं, तो इस वजह से हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये हार्ट साउंड माइक्रोफोन, स्टेथोस्कोप या एयर को चेस्ट के साथ लगाएं तो उससे ये हार्ट साउंड जो है इसको सुना जा सकता है। ये हार्ट साउंड ये ग्राफिकली भी इनको रिकॉर्ड किया जा सकता है। हार्ट साउंड है ये डिफरेंट टाइप्स के हार्ट साउंड होते हैं। जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड इनको नेम दिया गया है। ये फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड होता है, ये इसको क्लासिकल हार्ट साउंड कहा जाता है और ये स्टेथोस्कोप के ज़रिए इनको सुना जा सकता है। अब ये जो टू साउंड्स होते हैं, ये जो स्पोकन वर्ड्स हैं, लब डब, उससे रिलेट करते हैं, इस तरह का इनका कुछ साउंड होता है। थर्ड साउंड जो है ये माइल्ड साउंड होता है, इसको स्टेथोस्कोप के ज़रिए नहीं सुना जा सकता। नॉर्मल कंडीशन के अंदर इसको माइक्रोफोन से सुना जा सकता है। फोर्थ हार्ट साउंड है ये, इसको सुना नहीं जा सकता। अब ये जो स्पेशल जो पैथोलॉजिकल कंडीशन होती हैं, फिजियोलॉजिकल कंडीशन में तो नहीं सुना जा सकता, लेकिन कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन के अंदर इसको सुना जा सकता है। अब ये जो फोर्थ साउंड होता है, इसको जो फोनोकार्डियोग्राम है जिसके ज़रिए ग्राफिकल वेव्स ली जाती हैं वो ग्राफ पेपर के ऊपर, उसके ज़रिए इस साउंड का पता चलता है। डिस्क्रिप्शन ऑफ हार्ट साउंड्स। फर्स्ट हार्ट साउंड्स। फर्स्ट हार्ट साउंड ये जो आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन पीरियड होता है और जो अर्ली एजेक्शन पीरियड होता है, तो इस दौरान ये प्रोड्यूस होता है। अब ये जब एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज होते हैं, सडन जब ये क्लोज होते हैं और बैक वक्त क्लोज होते हैं, ये जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स होते हैं, राइट और राइट एट्रिया, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल को जो वाल्व्स मिला रहे हैं तो उनको एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स कहा जाता है। तो जब ये क्लोज होते हैं बैक वक्त, तो तब ये साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये चार फैक्टर्स हैं जो जिसकी वजह से ये फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। उसमें नंबर 1 पे वाल्वुलर फैक्टर है। अब ये एंट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स जो बैक वक्त क्लोज होते हैं तो इनके अंदर वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है। इन वाल्व्स के जो लीफलेट्स होते हैं और कॉर्डेट एंड जो स्ट्रक्चर है हार्ट के अंदर, तो उनकी वाइब्रेशन की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको फर्स्ट हार्ट साउंड कहते हैं। वस्कुलर फैक्टर। अब ये जो ब्लड तेजी से वेंट्रिकल्स की तरफ आता है, एट्रिया से वेंट्रिकल्स की तरफ आता है और फिर ये ब्लड आगे तेजी से एओर्टा की तरफ और पल्मोनरी आर्टरी की तरफ जाता है, तो ये इजेक्शन पीरियड है, इस दौरान होता है। अब ये जो ब्लड तेजी से वेंट्रिकल से एओर्टा की तरफ और पल्मोनरी आर्टरी की तरफ जाएगा तो साउंड प्रोड्यूस होता है, वो भी फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये वाला साउंड और जो ये एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज होते हैं और वाइब्रेशन होती है कॉर्डेट इंटेन्यो लीफलेट्स वगैरह में, तो ये उनके साथ ही प्रोड्यूस होता है। वो फर्स्ट हार्ट साउंड है, भी फर्स्ट हार्ट साउंड है, तो ये आवाज़ जो है इन दोनों में की मर्ज हुई होती है। मस्त नंबर 3 पे मस्कुलर फैक्टर है, मायोकार्डियल टेंशन एंड द कंट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकुलर मसल। अभी जो आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन होती है, इसके अंदर जो मायोकार्डियल के अंदर टेंशन प्रोड्यूस होती है, वेंट्रिकुलर मसल के अंदर जो कंट्रैक्शन होती है, और फिर उसके बाद जो इजेक्शन पीरियड होता है, तो इनकी वजह से भी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। एट्रियल फैक्टर। एट्रियल सिस्टोल जब होगी तो ये वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है जिसकी वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब जो फर्स्ट हार्ट साउंड है, जो फैक्टर्स हैं इनमें प्रोड्यूस होता है और मर्ज होता है, मिला हुआ होता है और एक ही साउंड प्रोड्यूस होगा। और ये रिजेंबल करता है वर्ड के लब वर्ड जो है उससे ये मिलता जुलता है। अब ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड होता है ये लॉन्ग, सॉफ्ट और लो पिच साउंड का होता है। इसका जो ड्यूरेशन होता है 0.102.17 सेकंड होता है और इसकी जो फ्रिक्वेंसी है 25 to 45 साइकिल्स पर सेकंड होती है।
अब ये साउंड से रिलेट करती हुई कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशंस हैं जिससे ये पता चला जा सकता है कि कौन सी कंडीशन हो सकती है, और उसकी हिस्ट्री से पेशेंट की, और इसको असेस करके डिफरेंट टेस्ट के ज़रिए और साउंड को नोट करके डिफरेंशियल डायग्नोस बनाई जा सकती है। अब ये जो एट्रोवेंटिकुलर वाल्व्स बैक वक्त क्लोज नहीं होंगे, तो फिर ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है इसकी जो रीडुप्लिकेशन है वो होगी, मतलब स्प्लिटिंग होगी इसकी। स्प्लिटिंग ऑफ हार्ट साउंड ये फिजियोलॉजिकल जो फैक्टर्स हैं उनमें बहुत कम होती है। पैथोलॉजिकल में ये जैसे स्टेनोसिस ऑफ एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स है और एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है उसके अंदर होती है। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट ये जो एट्रिया दोनों है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, इनके दरमियान जो वाल्व है उसको सेप्टा कहते हैं, सेप्टम कहते हैं। तो वो उस वाल्व में कोई डिफेक्ट हो जाए, कोई होल हो जाए, तो उसकी वजह से ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ये स्प्लिट हो सकता है। इसके अलावा जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स हैं उनमें थिकनेस हो गई है, उसको स्टेनोसिस कहते हैं, तो उससे भी ये स्प्लिटिंग हो सकती है, क्योंकि एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स ये सिमल्टेनस क्लोज नहीं होंगे, ये बैक वक्त क्लोज नहीं होंगे। हार्ट साउंड जो है वो स्लो हो सकता है, सॉफ्ट हो सकता है, जो इंटेंसिटी है साउंड की वो कम हो सकती है। अब ये जो इंटेंसिटी कम होती है, अगर ब्लड प्रेशर कम हो जाए, इसके अलावा कोई हार्ट फेलियर की तरफ चला जाए, या फिर मायोकार्ड इन्फाक्शन हो जाए, इसके अलावा मैक्सिडीमा हो जाए, तो इन कंडीशन के अंदर जो हार्ट के जो साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड, उसकी जो इंटेंसिटी है वो कम हो सकती है। मैक्सिडीमा ये हाइपोथायराइडिज्म की कंडीशन कहते हैं, जिसमें जो थायराइड ग्लैंड्स होते हैं वो सवेरली, उनका जो लेवल होता है वो ब्लड में बहुत कम होता है, उसकी वजह से मैक्सिडीमा कंडीशन आती है। लाउड और एक्सेंचुएटेड फर्स्ट हार्ट साउंड। अभी जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ये बहुत ज़्यादा लाउड हो जाए, तो ये जैसे मिट्रल स्टेनोसिस है, यानी वाल्व जो मिट्रल वाल्व होता है उसकी थिकनेस हो जाए। इसके अलावा वॉल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम है, उसके अंदर ये इसका जो बहुत ज़्यादा लाउड साउंड हो सकता है। इसके अलावा एक्यूट रोमेटिक फीवर है, इन पेशेंट के अंदर ये जो ये साउंड है ये डायरेक्टली भी सुना जा सकता है कि इतना ज़्यादा हो जाता है, अगर उनके करीब जाएं, उनके चेस्ट के करीब जाएं, तो ये। इसके अलावा जो पेशेंट जिनकी थिन चेस्ट होती है उनके अंदर भी ये लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड हो जाता है। वाल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम, इसके अंदर जो एक इलेक्ट्रिकल जो इम्पल्स का पाथवे होता है, तो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स का पाथवे जैसे ऐसे नोड है और फिर उससे आगे ए बी नोड की तरफ जा रहे हैं, तो इस तरह एक पाथवे होता है जिसकी वजह से हार्ट में चैम्बर की कंट्रैक्शन होती है। तो वॉल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम के अंदर जो पाथवे है वो एक्स्ट्रा पाथवे हो जाता है, जिसकी वजह से इसका हार्ट रेट का रिदम है वो डिस्टर्ब होता है। कैनन साउंड ये लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड है उसको कहा जाता है। अब इसके अंदर जो वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो जाता है और कंप्लीट एट्रोवेंट्रिकुलर ब्लॉक हो जाता है। वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया की वेंट्रिकल जो है उनकी जो बीट है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, और इसी तरह ब्लॉकेज हो जाती है, जैसे ये एट्रोवेंट्रिकुलर ब्लॉक की यहाँ बात की गई है। तो इसके अंदर जो कैनन की तरह कोई साउंड प्रोड्यूस होगा, फर्स्ट हार्ट साउंड कैनन टाइप हो जाएगा। फर्स्ट हार्ट साउंड जो इसके अंदर जो आर कोइंसिड करता है, ये आर वेव जो ईसीजी के अंदर आर वेव होती है उसके साथ ही ये मिलता है। सेकंड हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड जो एंड प्रोटोडायस्टोलिक पीरियड होता है तो उस वक्त ये प्रोड्यूस होता है। अब ये जो सेमिलुनर वाल्व्स होते हैं ये जब सडन और बैक वक्त क्लोज होते हैं तो सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। सेकंड हार्ट साउंड ये शार्प होता है, शॉर्ट होता है और हाई पिच साउंड होता है। अब ये जो स्पोकन वर्ड है डब, तो उससे ये रिलेट करता है, उससे रिजम्पल करता है। अब इसका जो ड्यूरेशन होता है 0.10 to 0.14 सेकंड होता है और इसकी फ्रिक्वेंसी 50 साइकिल्स पर सेकंड होती है।
अब ये जो सेकंड हार्ट साउंड है, ये इसकी जो स्प्लिटिंग होती है, अगर जो सेमिनल वाल्व्स हैं ये बैक वक्त क्लोज ना हो। अब ये फिजियोलॉजिकल भी हो सकते हैं, पैथोलॉजिकल भी इसकी कंडीशंस हो सकती हैं। ये जो सेकंड हार्ट साउंड है इसके अंदर जो स्प्लिटिंग होगी, फिजियोलॉजिकल कंडीशन के अंदर जैसे डीप इंस्पायरेशन होती है, जो नॉर्मली तो जो एओर्टिक वाल्व्स है ये क्लोज होता है, ये जैसे पल्मोनरी वाल्व के क्लोज होने से पहले। अब ये जो इंटरवल होता है जब डीप इंस्पायरेशन होती है, तो ये जो वाल्व्स के क्लोज होने का जो इंटरवल होता है वो इंक्रीज हो जाता है, और जब एक्सपायरेशन होती है तो ये नैरो हो जाता है या डिक्रीज हो जाता है। अब ये जब इंस्पायरेशन जो है ये डीप इंस्पायरेशन होगी तो इंट्राथोरेसिक प्रेशर नेगेटिव हो जाएगा, और जिसकी वजह से लंग एक्सपेंशन होगी, और वेनस रिटर्न जो है वो ज़्यादा हो जाएगा राइट एट्रियम की तरफ। अब वेनस रिटर्न लंग से लेफ्ट एट्रियम की तरफ आएगा तो वो कम होगा इस कंडीशन के अंदर, और वेनस रिटर्न जो है वो राइट एट्रियम में ज़्यादा हो जाएगा। अब ये जो राइट वेंट्रिकल है उसमें ब्लड ज़्यादा आएगा, क्योंकि वेनस रिटर्न राइट एट्रियम की तरफ ज़्यादा हो गया है, तो वो राइट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड ज़्यादा जाएगा। अब ये राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड लंग्स की तरफ जाएगा तो वो ज़्यादा क्वांटिटी में है, तो जो पल्मोनरी वाल्व होगा वो स्लाइटली लॉन्गर ओपन रहेगा एज कम्पेयर टू एओर्टिक वाल्व। अब इसकी वजह से जो फर्स्ट सेकंड हार्ट साउंड है उसके अंदर स्प्लिटिंग होगी। पैथोलॉजिक स्प्लिटिंग के अंदर जो जैसे पल्मोनरी स्टेनोसिस है, इसी तरह राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक है, एंड राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी है, ये इन कंडीशंस के अंदर होता है। अब ये जो पल्मोनरी स्टेनोसिस है तो ये हार्डनिंग को कहते हैं स्टेनोसिस को, तो ये जो पल्मोनरी वाल्व होगा वो उसके अंदर हार्डनिंग भी हो सकती है। इसके अलावा जो एक वे है, जैसे एक इलेक्ट्रिकल वे हार्ट के अंदर है, जैसे ऐसे नोड वहाँ से इम्पल्सेस निकलती हैं एट्रिया के अंदर स्प्रेड होती हैं, फिर जो है एवी नोड के अंदर जाती हैं, फिर इसी तरह बंडल से गुजरती हैं, बंडल ऑफ हीज है, राइट बंडल ऑफ हीज है, इस तरह लेफ्ट बंडल ऑफ हीज है, और इस तरह वेंटिकल्स में स्प्रेड करती हैं। अब ये राइट बंडल ब्रांच जो ब्लॉक होगा तो उसके अंदर किसी किस्म की ब्लॉकेज आ जाएगी, और वेंटिकल जो है उसके मूवमेंट पर इफेक्ट पड़ेगा, उनकी कंट्रैक्शन पर इफेक्ट पड़ेगा। राइट वेंटिकुलर हाइपरट्रॉफी कहते हैं जो राइट साइड का जो वेंटिकल है वो उसकी जो वॉल्स हैं वो थिक हो जाए। रिवर्स स्प्लिटिंग, अब इसके अंदर जो सेकंड हार्ट साउंड के अंदर स्प्लिटिंग हो रही है वो ये हो रही है कि जो एओर्टिक वाल्व है ये क्लोज हो रहे हैं पल्मोनरी वाल्व के क्लोज होने के बाद। अब ये जो डिलेइंग हो रही है ये इस वजह से हो रही है कि जो ये इस डिले की वजह से जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो एम्प्टी डिले होगा, इसको कहते हैं पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। अब जिनके अंदर लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक होता है, इसके अलावा एओर्टिक स्टेनोसिस होती है या लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी होती है, तो उनके अंदर ये रिवर्स स्प्लिटिंग जैसी आवाज आती है। लाउड और एक्सेंचुएटेड सेकंड हार्ट साउंड, अगर सेकंड हार्ट साउंड लाउड हो जाए तो फिर उसकी कुछ कंडीशन बताई गई हैं, जैसे उसमें सिस्टेमिक हाइपरटेंशन है, कोआर्क्टेशन ऑफ एओर्टा है, एओर्टा अगर नैरो हो जाए। इसके अलावा पल्मोनरी वाल्व्स जो है वो इन कंडीशन की वजह से पल्मोनरी वाल्व्स एक लाउड सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस करेंगे, और पल्मोनरी हाइपरटेंशन भी होगी। सॉफ्ट सेकंड हार्ट साउंड, हार्ट फेलियर की वजह से जो हार्ट साउंड है सेकंड हार्ट साउंड वो सॉफ्ट हो जाता है। सेकंड हार्ट साउंड एंड ईसीजी, सेकंड हार्ट साउंड्स ये जो टी वेव ईसीजी के अंदर बनती है तो इसकी जो वेव बनेगी वो भी इसके साथ ही बनेगी। थर्ड हार्ट साउंड, ये लो पिच साउंड होता है, ये जो रैपिड फीलिंग होती है कार्डियक साइकिल के अंदर तो उसमें ये प्रोड्यूस होता है। इसको वेंट्रिकुलर गैलप या प्रोटोडायस्टोलिक गैलप भी कहते हैं, क्योंकि ये डायस्टोल के अर्लियर पार्ट जो होता है उसके अंदर ये प्रोड्यूस होता है।
अब ये स्टेथोस्कोप, इसके ज़रिए इसको सुना नहीं जा सकता है, इसको जो माइक्रोफोन है उसके ज़रिए सुना जा सकता है। अब ये जो ब्लड तेज़ी से वेंट्रिकल्स की तरफ आता है तो ये वेंट्रिकल्स की वाल्व्स के अंदर वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है, उसकी वजह से थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। और इसके अलावा जो कॉर्डेट टेंडेनी होती है स्ट्रक्चर, उसकी वजह से भी उसमें जो वाइब्रेशन होती है तो उससे भी थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब इसके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, ये थर्ड हार्ट साउंड शॉर्ट होता है, लो पिच साउंड होता है, इसका जो ड्यूरेशन है 0.07 टू 0.110 सेकेंड होता है, और इसकी फ्रिक्वेंसी 1 to 6 साइकिल होती है। अब कुछ कंडीशन है जिनमें स्टेथोस्कोप के ज़रिए इस हार्ट साउंड को सुना जा सकता है। उसके अंदर जैसे कुछ चिल्ड्रंस में है, एथलीट्स में है, ये थर्ड हार्ट साउंड सुना जा सकता है। पैथोलॉजिकल कंडीशंस के अंदर जब ये थर्ड हार्ट साउंड ये जब सुना जा सकता है स्टेथोस्कोप से, तो उसमें एओर्टिक रिग्रुगिटेशन है, इसके अलावा कार्डिक फेलियर है, कार्डियोमायोपैथी है, जिसके अंदर जो वेंट्रिकल्स हैं उनकी डायलिटेशन हुई हो। रिगुर्जिटेशन, ये जो एओर्टिक रिगुर्जिटेशन की बात की गई है, तो ये बात की गई है ये कि एओर्टा के अंदर स्वेलिंग हो जाती है। अब ये कुछ कंडीशंस हैं जिनके अंदर थर्ड हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप के ज़रिए ऑडिबल होता है। इसको जो है ट्रिपल हार्ट साउंड भी कहा जाता है। पेशेंट जो है उसको लेफ्ट साइड पर अगर उसको लिटाएं और फिर जो है अपेक्स बीट जो एरिया होता है चेस्ट के ऊपर, वहाँ पे स्टेथोस्कोप उसके हेड को प्लेस करें, तो फिर ये जो ट्रिपल हार्ट साउंड या थर्ड हार्ट साउंड को सुना जा सकता है। अब ये जो वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, जो थर्ड हार्ट साउंड है उसकी वेव्स टी और पी इनके दरमियान में ईसीजी में प्रोड्यूस होंगी। फोर्थ हार्ट साउंड, अब फोर्थ हार्ट साउंड ये इसको सुना नहीं जा सकता। अब ये कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशंस हैं जिनमें इसको सुना जा सकता है। अब ये ग्राफिकली इसको रिकॉर्ड करके पता चलता है फोर्थ हार्ट साउंड का। अब ये जो एट्रियल सिस्टोल होता है, एट्रिया जब कंट्रैक्शन करता है लेट डायस्टोल कंडीशन में, तो उस वक्त ये प्रोड्यूस होता है। इसको एट्रियल फिजियोलॉजिकल साउंड भी कहा जाता है। इसके अलावा एट्रियल गैलप या प्री सिस्टोलिक गैलप भी कहते हैं। अब ये फोर्थ हार्ट साउंड है, ये जो एट्रियल मसल है इसकी कंट्रैक्शन और इसके अलावा वाइब्रेशन जो इनके अंदर होती है मसल में, उससे प्रोड्यूस होता है। फ्लैप्स ऑफ एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स ड्यूरिंग सिस्टोल कंडीशन के अंदर भी ये जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स, ये जब इनका जो फ्लैप्स होगा तब ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। ये फ्लैप्स कहते हैं जैसे बर्ड्स के विंग्स की मूवमेंट होती है, उसी तरह ये जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स हैं ये इनके अंदर मूवमेंट होती है, उसको फ्लैप्स कहते हैं। उसकी वजह से भी फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये वेंट्रिकुलर जो मायोकार्डियम है, तो इसकी वजह से इसके अंदर वाइब्रेशन होगी तो इससे भी फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब जो फोर्थ हार्ट साउंड होता है शॉर्ट होता है, लो पिच साउंड होता है, और इसका जो ड्यूरेशन होता है ये 0.02 टू 0.04 सेकेंड होता है। इसकी फ्रिक्वेंसी 1 to 4 साइकिल्स पर सेकेंड होती है। अब कुछ कंडीशंस हैं जिनके अंदर जो फोर्थ हार्ट साउंड है उसको सुना जा सकता है। अब ये जो वेंट्रिकल्स हैं ये स्टिफ हो जाएं तो तब भी फोर्थ हार्ट साउंड को सुना जा सकता है। अब ये जो स्टिफनेस होती है वेंट्रिकल में, ये वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी के अंदर लॉन्ग स्टैंडिंग हाइपरटेंशन, अगर हाइपरटेंशन काफ़ी अर्से तक रहे, इसके अलावा जो एओर्टा है उसकी जो वाल्व्स हैं वो थिक हो जाएं, तो उसकी वजह से जो वेंट्रिकल है वो स्टिफ हो जाते हैं। उसकी वजह से ये जो हार्ट साउंड है ये लाउड हार्ट साउंड हो जाएगा, इसको स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुना जा सकता है। अब ये जो वेंट्रिकल की स्टिफनेस है, इस कंडीशन को ख़त्म करने के लिए जो एट्रिया होते हैं वो फोर्सफुली कंट्रैक्ट करते हैं। मीन के जो वेंट्रिकुलर स्टिफ कर चुके हैं वो उन उसका जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो बॉडी के ऊपर ना पड़े, तो एट्रिया जो है वो
फोर्सफुली कंट्रैक्ट करते हैं, उसकी वजह से ये जो फोर्थ आउट साउंड होता है ये ऑडिबल हो जाता है, ये मतलब इसको स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुना जा सकता है। अब ये जब फोर्थ हार्ट साउंड है इसको स्टेथोस्कोप से सुनेंगे तो इस कंडीशन को ट्रिपल हार्ट साउंड कहेंगे। अब ये अब ये जो पेशेंट है वो स्पाइन और लेफ्ट सेमी लैटरल पोजीशन उसमें हो तो उसके अपेक्स बीट पे स्टेथोस्कोप की बेल को उसको प्लेस करने से इसको सुना जा सकता है। अब फोर्थ हार्ट साउंड ये जो ईसीजी के साथ को रिलेट कर रहा है तो इसकी जो वेव्स बनेंगी तो ये जो एंड ऑफ पी वेव होगी और ऑनसेट ऑफ क्यू वेव होगी, जिसके दरमियान जो इंटरवल होगा तो इसके साथ ही फोर्थ हार्ट साउंड की वेव्स बनेगी। अब ये जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज होती है तो उसके अंदर जो ट्रिपल हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है तो वो इस तरह का होता है कि जैसे कोई बहुत स्पीड के अंदर जो हॉर्स है वो रनिंग कर रहा हो और उसके जो ज़मीन के साथ पाँव टकराने से एक साउंड प्रोड्यूस होता है, तो उस तरह का साउंड को प्रोड्यूस होता है। Conditions when triple heart sound is produced. Triple heart sound produced in condition like myocardial infarction and severe hypertension. अभी जो MI होता है, मायोकार्ड इन्फाक्शन होता है, उसके अंदर ये साउंड प्रोड्यूस हो सकता है। इसके अलावा अगर हाइपरटेंशन बहुत ज़्यादा हो, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हो, उस वजह से ये ट्रिपल हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो सकता है। क्वाड्रिपल हार्ट साउंड, अब ये जो हार्ट के अंदर जो एबनॉर्मल रिदम होता है उसकी वजह से ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब इसके अंदर ये 4 क्लियर हार्ट साउंड ये हार्ट बीट के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, इस वजह से इसे क्वाड्रुपल रिदम कहा जाता है। अब ये जो इसको इसका नेम दिया गया है वो इस वजह से दिया गया है कि ये थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड होता है, ये फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड के साथ साथ सुनाई देता है, इसलिए इसे क्वाड्रुपल गैलप का नाम दिया गया है। सीरियस जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज होती हैं तो ये हार्ट साउंड उसकी इंडिकेशन होती है। अब ये जो जिनके अंदर जो कंजस्टिव हार्ट फेलियर होता है उनके अंदर भी ये साउंड प्रोड्यूस होता है। सम्मेशन गैलप, अब ये जो पेशेंट है जिनको ट्रिपल हार्ट साउंड जिनके अंदर होता है तो उनके अंदर अगर जैसे टैकीकार्डिया होगा तो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड जो है ये आपस में मर्ज हो जाएंगे और ये सिंगल एक साउंड को प्रोड्यूस करेंगे, इसे कहते हैं सम्मेशन गैलप। अब ये जो गैलप रिदम के साथ ये रिजम्बल करता है। ये हार्ट साउंड है उसको स्टडी करने के मेथड्स हैं, जैसे स्टेथोस्कोप के ज़रिए इनको स्टडी किया जा सकता है। फर्स्ट और सेकंड जो हार्ट साउंड्स हैं ये अस्कल्टेशन एरिया जो होते हैं ये चेस्ट के ऊपर, वहाँ से स्टेथोस्कोप के ज़रिए उनको स्टडी किया जा सकता है, उसको उनको ऑब्जर्व किया जा सकता है। अब ये जो स्टेथोस्कोप है जो चेस्ट पीस है इसे प्लेस किया जाता है चेस्ट के ऊपर और वहाँ से जो अस्कल्टेशन एरिया होता है जो हार्ट के ऊपर वाला जो चेस्ट के ऊपर एरिया है, हार्ट के ऊपर जो चेस्ट है वो वाला एरिया, वहाँ ये स्टेथोस्कोप का जो चेस्ट पीस है उसको प्लेस किया जाता है तो इन हार्ट साउंड को सुना जा सकता है। ये जो अस्कल्टेशन एरिया होता है उनमें मिट्रल एरिया है, मिट्रल एरिया ये जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस होती है, जो रिब्स की जो फिफ्थ स्पेस है रिब्स के दरमियान उसको फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस कहते हैं। ये अबाउट 10 सेंटीमीटर अवे मिड लाइन से जो एरिया होता है उसको मिट्रल एरिया कहते हैं। अब यहाँ से जो साउंड प्रोड्यूस होगा, जो साउंड ऑब्जर्व होगा, वो जो मिट्रल वाल्व्स के क्लोज होने की वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा इस एरिया से और इसको स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुना जा सकता है। अब इसको अपेक्स बीट एरिया भी कहते हैं, इस एरिया से जो अपेक्स बीट जो है उसको भी फेल्ट किया जा सकता है। अपेक्स बीट ये जो वेंट्रिकल्स होते हैं अगेंस्ट द चेस्ट वॉल ड्यूरिंग सिस्टोल, सिस्टोल के वक्त जो वेंट्रिकल जो है वो चेस्ट वॉल से जब टकराते हैं तो स्टेथोस्कोप के ज़रिए उस एरिया के ऊपर जो चेस्ट पीस स्टेथोस्कोप का लगाएंगे तो उससे सुना जा सकता है। ट्राइकस्पिड एरिया, अब ये जो कार्टिलेजनस सेक्शन होता है लोअर स्टर्नम के ऊपर वो वाला एरिया जो होता है उसे ट्राइकस्पिड एरिया कहते हैं। जिफॉइड प्रोसेस भी
इस एरिया को कहा जाता है। अब ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व होता है, इसके क्लोज होने से जो साउंड प्रोड्यूस होता है फर्स्ट हार्ट साउंड होता है, और ये इस एरिया पे जो ट्राइकस्पिड एरिया है वहाँ से इसको सुना जा सकता है। पल्मोनरी एरिया जो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है स्टर्नम के करीब, तो इस जगह पे जो साउंड इस जगह से प्रोड्यूस होगा, तो ये होता है असल में जो पल्मोनरी वाल्व है उसके क्लोज होने से, इसको सेकंड हार्ट साउंड कहते हैं। तो ये स्टेथोस्कोप के ज़रिए इस एरिया के ऊपर चेस्ट पीस स्टेथोस्कोप का लगाने से सुना जा सकता है इसको। एओर्टिक और या सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस स्टर्नम के करीब ये एओर्टिक एरिया होता है। अब इस एरिया से जो एओर्टिक वाल्व के क्लोज होने की जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको सुना जा सकता है। अभी जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ये मिट्रल और ट्राइकस्पिड एरिया, वहाँ से बेहतर इनको सुना जा सकता है। इसके अलावा ये डिपेंड करता है इसकी जो इंटेंसिटी है उसके ऊपर, और एरिया से भी इनको सुना जा सकता है, लेकिन जो इंटेंसिटी है इसकी वो अगर कम होगी दूसरी जगह से जो इसे सुनेंगे तो वहाँ पर इस तरह की जो इंटेंसिटी नहीं होगी जिस तरह जो इमिटर और ट्राइकस्पिड एरिया के ऊपर होगी। अभी जो सेकंड हार्ट साउंड है जो कि पल्मोनरी और एओर्टिक एरिया वहाँ से सुना जा सकता है, ये भी और एरिया से भी लेस इंटेंसिटी से इनको सुना जा सकता है। बाय माइक्रोफोन, अब एक हाईली सेंसिटिव माइक्रोफोन है उसको चेस्ट के ऊपर प्लेस किया जाता है। ये जो हार्ट के साउंड्स होते हैं उनको ये एम्पलीफाई करता है, और एक लाउड स्पीकर के ज़रिए इनको फर्स्ट सेकंड थर्ड हार्ट साउंड को इसके ज़रिए सुना जा सकता है। बाय फोनोकार्डियोग्राम, फोनोकार्डियोग्राम ये एक टेक्निक है जिसके ज़रिए हार्ट के साउंड्स को रिकॉर्ड किया जाता है। अब ये जो फोनोकार्डियोग्राम है ये हार्ट के जो अंदर साउंड प्रोड्यूस हो रहे हैं उसको एक ग्राफिकली रिप्रेजेंट करता है, ग्राफ के ज़रिए शो कराता है। अब ये ट्रांसड्यूसर इसके साथ होता है, ट्रांसड्यूसर को चेस्ट के ऊपर लगा दिया जाता है। अब ये जो ट्रांसड्यूसर होता है ये इसके साथ एक पॉलीग्राफ डिवाइस कनेक्ट होती है जो कि ग्राफ को जनरेट करती है। अभी जो चारों साउंड्स होते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड, इनको फोनोकार्डियोग्राम के ज़रिए रिकॉर्ड किया जा सकता है, और इसके ज़रिए ये इनकी जो फ्रिक्वेंसी है साउंड वेव्स की उनको भी रिकॉर्ड किया जा सकता है। अब ये जो फोनोकार्डियोग्राम है इसमें जो साउंड्स प्रोड्यूस होंगे उसको उसके बारे में आगे डिस्कस करते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड सिंगल ग्रुप ऑफ वेव्स में इसको रिकॉर्ड किया जा सकता है। अब ये जो वेव्स होती हैं इसका स्मॉल एम्पलीट्यूड होता है जो कि लेटर फिर एम्पलीट्यूड उसका रेज कर जाता है। अब ये एम्पलीट्यूड होता है वो रैपिडली राइज करता है फिर फॉल करता है। तो ये एक टर्म है क्रिसेंडो डायमिनिएंडो सीरीज ऑफ वेव्स, मतलब कि राइज करती है और फॉल करती है, इस तरह की वेव्स जनरेट होती हैं, और इसकी जो 9 to 13 वेव्स अपेयर होती हैं। सेकंड हार्ट साउंड ये सिंगल ग्रुप ऑफ वेव्स इसके अंदर ये प्रोड्यूस होता है, और इसका जो एम्पलीट्यूड होता है वो सेम होता है, ये तकरीबन 4 to 6 वेव्स इसकी रिकॉर्ड होती हैं। थर्ड हार्ट साउंड ये फोनोकार्डियोग्राम इसके ज़रिए सुना जा सकता है, और इसकी 1 to 4 वेव्स होती हैं। फोर्थ हार्ट साउंड ये फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ मर्ज होता है, और ये और अगर ये सेपरेट फॉर्म के अंदर वेव्स में अपेयर हो तो इसकी 1 to 2 वेव्स लो एम्पलीट्यूड के साथ होती हैं। अब ये हार्ट साउंड्स हैं, उनके डिफरेंट फीचर्स इस स्लाइड के अंदर दिखाए गए हैं। अब ये फर्स्ट हार्ट साउंड ये आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन पीरियड एंड पार्ट ऑफ इजेक्शन पीरियड इसके अंदर ये प्रोड्यूस होता है, और इसके ये करेक्टरिस्टिक्स हैं लॉन्ग सॉफ्ट और लो पिच ये होता है, और ये लब की आवाज़ के साथ रिजेंबल करता है। अब ये जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज होते हैं उनसे प्रोड्यूस होता है, इसका ड्यूरेशन 0.10 to 0.17 सेकेंड होता है। इसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है 25 to 45 होती है, और ये जो ECG है उसके जो आर वेव्स होती है उसके साथ ही इसकी वेव बनती है। अब इसके अंदर जो वाइब्रेशन होती हैं फोनोकार्डियोग्राम के अंदर वो 9 to 13 होती हैं।
सेकंड हार्ट साउंड ये प्रोटोडायस्टोल एंड पार्ट ऑफ आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन उस तरह उस फेज के अंदर ये प्रोड्यूस होता है। अब इसका जो ये सेकंड हार्ट साउंड शॉर्ट शार्प एंड हाई पिच्ड होता है और ये रिजेंबल करता है डब के वर्ड के साथ। अब ये सेमिलर वाल जो क्लोज होते हैं तो तब ये साउंड प्रोड्यूस होता है। ड्यूरेशन इसका 0.10 to 0.4 सेकेंड होता है। फ्रिक्वेंसी इसकी 50 होती है। प्रोसीड्स अपीयर 0.09 सेकेंड आफ्टर पीक ऑफ टी वेव। टी वेव के बाद ये इसकी वेव बनती है ईसीजी के ऊपर और 4 to 6 वाइब्रेशंस फोनोकार्डियोग्राम में होती हैं इसकी। थर्ड हार्ट साउंड रैपिड फीलिंग फेज के जो फेज होता है उस दौरान प्रोड्यूस होता है। इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है वो लो पिच ये साउंड होता है। ब्लड जब तेज़ी से वेंट्रिकल्स की तरफ आता है तो ये साउंड प्रोड्यूस होता है। इसका जो ड्यूरेशन होता है 0.07 to 0.10 तक होता है और ये इसकी जो फ्रिक्वेंसी 1 to 6 होती है। अब इसकी जो वेव्स बनती हैं वो ये टी वेव और पी वेव के दरमियान में बनती हैं ईसीजी में। अब इसके अंदर जो नंबर ऑफ वाइब्रेशन होती है फोनोकार्डियोग्राम वो 1 to 4 होती है। फोर्थ हार्ट साउंड या एट्रियल सिस्टोल जो फेज होता है उसके दौरान प्रोड्यूस होता है और इसको सुना नहीं जा सकता। ये एक रैकेट फॉर्म में इसको लिया जा सकता है। कंट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मस्कुलेचर जब होती है तो तब ये फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। इसका जो ड्यूरेशन है 0.02 to 0.04 होता है और 1 to 4 फ्रिक्वेंसीज की होती है और ये ईसीजी के अंदर पी वेव और क्यू वेव के दरमियान इसकी वेव्स बनती हैं। नंबर ऑफ वाइब्रेशन इसके अंदर फोनोकार्डियोग्राम 1 to 2 होती है।